यार तुम्हें इतनी मोहब्बत करते हैं हम, हमारी ना सही हमारी मोहब्बत की कदर कर लो। पता है, बिजी रहने को तो हम भी बहुत बिजी रहते हैं, लेकिन आपके एक मैसेज आते ही सारा काम छोड़ के सबसे पहले रिप्लाई करते हैं। इस दुनिया में सब लोग बिजी हैं, मसला सिर्फ प्रायोरिटी का है। अगर नहीं है तुम्हारे लिए हम खास तो बता दो हमें, दोबारा कभी परेशान नहीं करेंगे।